ताज्या घडामोडींसाठी स्वान न्यूजला ला सबस्क्राईब करा आणि बेल आयकॉनवर क्लिक करा उल्हासनगर शहरात भर पावसात रस्त्याचं डांबरीकरण करण्याचा अजब प्रकार समोर आलाय कॅम्प पाच मधील चालिया मंदिर रस्ता आणि गांधी रोड रस्त्यावर डांबरीकरण करण्यात येत आहे उल्हासनगर शहरात अवघ्या महिन्याभरातच रस्त्यांची दुरावस्था झाली आहे काही दिवसांपूर्वी भरलेले खड्डे पुन्हा उखडत आहेत त्यामुळे पालिकेची कामं निकृष्ट दर्जाची होत असून नागरिकांच्या कर रुपी पैशाचा चुराडा सुरू असल्याचा आरोप नागरिक करताय शहरात मुख्य सात रस्त्यांचं काम एम एम आर अंतर्गत सुरू आहे परंतु पुन्हा महापालिका त्याच रस्त्यावर निकृष्ट दर्जाचं डांबरीकरण करून नागरिकांच्या पैशांची लूट आहेत याविषयी समाजसेवक मोती दुसेजा यांनी घटनास्थळी पोहोचून आवाज उठवलाय ये देखिए अभी फेस्टिवल सीजन शुरू हो रहा है गणपति फेस्टिवल है साहब का बड़ा त्यौहार चल रहा है तो हम लोगों ने सारे रोड्स फेस्टिवल के पहले पॉटोल फ्री करने का ये लिया हुआ है कि हम लोग सारे रोड्स पॉटोल फ्री करेंगे उस अनुसार हम लोग कॉन्ट्रेक्टर्स को बोलते हैं कि आप काम पॉटो फिलिंग का चालू रखिए और सवेरे आज देखिये तो धूप थी तो उस अनुसार हम लोगों ने वो पॉटोल्स भरना ढांपा से चालू किया लेकिन अचानक से अभी मानसून सीजन है तो बारिश आ जाती है तो वो केस में हम लोगों को थोड़ा बहुत कंसिडर करना पड़ेगा क्योंकि हमको बॉटल फ्री रोड करने हैं और जो भी पोर्शन खराब होगा सपोज बारिश के कारण जो पोर्शन खराब होगा उसको हम लोग वापस से रिफिल करके लेंगे उसको बराबर से ठीक करके लेंगे सर ये जो डांडीकरण का काम शुरू था ये राशन ऑफिस वाला रास्ता है जो एम एम आर डी ए की तरफ से सीमेंट कॉन्क्रीट बनाया जाना है तो ये रास्ता क्या कर रहा है की महापालिका ने वहाँ पे किया नहीं ये से तक और वहाँ के मंदिर के काफी लोगों ने हमको अप्रोच किया था कि ये आप रास्ता क्योंकि मटकी का एक बड़ा वहाँ पे ये आने वाला है बहुत बड़ी लाइन लगती है वहाँ पे लोगों की काफी भीड़ रहती है तो ये रोड बना के तो इसके लिए महापालिका की तरफ से हम लोग उसका डामरीकरण करके ले रहे हैं एम की तरफ से नहीं हो रहा है हमारे तरफ से हो रहा है ये पे कार्य जो पर पहुंचे थे। उन्होंने बारिश गिरती है मैंने आपको पहले भी बोला है कि बारिश डामर और पानी एक दूसरे के दुश्मन है और बारिश गिर रही है ऐसे वो सेट होने में थोड़ा टाइम लगता है उसको अगर पैर से निकल रहा है तो वो वापस तो उसको दुरुस्ती किया जाएगा और बारिश में डालना नहीं है लेकिन हमारी समस्या ये है कि हमको भी भरने हैं गणपति फेस्टिवल के पहले भरने और बारिश अचानक से आ जाती है तो हम लोग कुछ कर नहीं सकते एक बार प्लान से ये आ गया हमारा लोड आ गया तो हमारे पास और कोई पर्याय भी नहीं है और जो खराब हुआ है वो पोषक वापस से बनाया जाएगा उतना मैं आपको और ये देता हूँ आश्वासन देता हूँ तो आपको नहीं लगता कि लोगों की के के टैक्स की बर्बादी हो रही है सुनिए ये मैंने अभी पहले भी पहले ये बात कही है कि ये पैसे हम मैंने टैक्स वालों से नहीं ये जो चार्जेस महानगर गैस ने भरी है या जियो केबल वालों ने भरी है या एयरटेल वालों ने जो पैसे उन्होंने भरे उसी पैसों से मैं ये काम करवा रहा हूँ कोई भी पैसा मैंने ये म्यूनिस्पल टैक्स या उनमें से मैंने बजट में से नहीं लिया जो पैसे इन्होंने रीन चार्जेस रिस्टोरेशन चार्जेस भरी है उसी से मैं ये करवा रहा हूँ आकाशह स्वानंद मीडिया उल्लासनगर श्री साई समर्थ ज्योतिषालय एस्ट्रोलॉजर एंड पार्मिस्ट पंडित टी एस भट्टर गुरु जी अनेक राजकीय नेता सिनेस्टार्स, उद्योगपति गुरु जी ऐसी परिहार लेके संतुष्ट है हस्तरेखा जन्म कुंडली फोटो देखकर आपका जीवन का संपूर्ण भविष्य बताते हैं मानसिक कष्ट मानसिक चिंता गृह दोष विद्या धन गृह पीड़ा राजनीतिक शारीरिक पीड़ा विवाह न होना कोर्ट केस प्रेम विवाह लक्ष्मी जी की कृपा संतान सुख विदेशी यात्रा व्यापार प्रगति नौकरी जमीन घर खर खरीदी और भी अनेक समस्याओं को निवारण करते हैं श्री साईं समर्थ के पूजा के द्वारा गुरु जी सर्व समस्याओं को शत प्रतिशत संपूर्ण परिहार करते हैं आपकी हरेक समस्याओं को गुप्त रखा जाएगा गुरु जी को आज ही आकर मिलिए मिलने का समय सुबह दस बजे से रात आठ बजे तक खाया पत्ता श्री साई समर्थ ज्योतिष्यालय पंडित टी एस भट्टर गुरु जी राम मारुति रोड राजमाता वड़ा पाव बाजू में थाने वेस्ट मुंबई मोबाइल नंबर सेवन सेवन जीरो नाइन टू एट टू नाइन डबल सिक्स ताज्या घडामोडींसाठी स्वानन ला सबस्क्राइब करा आणि बेल आयकॉनवर क्लिक करा